दोस्तों अक्सर हम सुनते हैं कि ट्रेन के आगे आकर किसी ने जान दे दी या फिर किसी का एक्सीडेंट हो गया, तो ये सब सुनकर आपके दिमाग में तो आता ही होगा कि ट्रेन का ड्राइवर ट्रेन को रोककर उनकी जान भी तो बचा सकता था, पर ड्राइवर ऐसा नहीं कर सकता है। यदि कोई इंसान या जानवर ट्रेन के सामने अचानक आ जाता है तो ड्राइवर ब्रेक नहीं मारता, क्योंकि अचानक ब्रेक मारने से ट्रेन के पलटने की संभावना रहती है और अचानक ब्रेक मारने के बाद भी ट्रेन लगभग 800 से 900 मीटर दूर जाकर रुकती है। तो इसीलिए हादसा होने की संभावना की वजह से ड्राइवर ब्रेक नहीं मारता, चाहे कोई भी सामने क्यों ना आ जाए। तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।